नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। ये होम थिएटर हमने रिपेयर कर दिया है, देख सकते हैं आप। इसके कनेक्शन वगैरह सारे कर दिए मैंने। इसका बूफर वगैरह सब लगा दिया है। इसके पीछे के कनेक्शन अभी बचे हुए हैं, आप देख सकते हैं। वायरिंग वगैरह दिख रही होगी। एक्चुअली लाइट थोड़ी सी कम है इसलिए थोड़ा ठीक से नहीं दिख रहा होगा। ये देखिए, अब इसकी वायरिंग करते हैं हम। ठीक है, आप देख सकते हैं इसकी वायरिंग सारी मैंने दोबारा से ठीक की है, क्योंकि चूहों ने कुछ काट दी थी। काफ़ी टाइम से रखा हुआ था ये। ठीक है, तो हम इसकी वायरिंग करेंगे। आप देख सकते हैं कि ये इसका एम्पलीफायर बोर्ड है। ठीक है, क्योंकि एक 8 इंची बूफर को चलाता है। ठीक है, बाकी सारी चीज़ें इसकी जैसी थी वैसे लगा दी हैं। जो कनेक्शन चूहे ने काट दिए थे वापस कर दिए, लगा दिए हैं। बस अब इसको पैक करना है और इसके कनेक्शन वगैरह ठीक करने हैं। आप देखते रहो, मैं इसके कुछ कनेक्शंस वगैरह कर देता हूँ, फिर हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। ठीक है, ये इसके पावर सप्लाई है जो इसकी मैं इसमें लगा देता हूँ। ठीक है, और ये भी एक पावर सप्लाई है, मुझे नहीं पता, कमेंट करके ज़रूर बताएं कौन सी है ये। कि ये भी ट्रांसफार्मर में से ही आ रही है। ठीक है, ये भी ट्रांसफार्म का ही, ये भी एक पावर सप्लाई है। ये स्पीकर के वायर हैं। ठीक है, ये एम्पलीफायर बोर्ड, उसके बोर्ड है, जो ब्लूटूथ बोर्ड है उसके वायर हैं। इनके भी कनेक्शन वगैरह कर लेते हैं। ये एक एम्पलीफायर बोर्ड के हैं, और जो वॉइस कंट्रोलर है उसके हैं। ये अपने स्पीकर वगैरह कनेक्ट करने की वायर हैं। तो इसमें काफ़ी सारी वायर हैं, मैं इनको कनेक्ट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाते हैं इनको, है ना। ये भी काफ़ी, देखिए काफ़ी सारे कनेक्शंस हैं। क्या है कि इनको भी करना है, फिर आपको टेस्टिंग भी दिखानी है इसकी। तो आप बने रह सकते हैं मेरे YouTube चैनल पर। ठीक है, मैं इसकी सारी कनेक्शन करके फिर आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये भी इधर से भी है, इसको इधर से पैक कर देते हैं जब तक हम, क्योंकि थोड़ा सा वायर छोटा पड़ रहा है। तो इसको पैक करने के बाद फिर इधर से कुछ कनेक्शन बचे हुए हैं उनको लगा देंगे। ये देखिए, इधर से पैक कर दिया है, और ये इधर से भी इसके सारे कनेक्शन कर दिए हैं। बस अब इसको कसना है और स्क्रू से लगा के इसको कर देंगे। ये थोड़ा सा वायर छोटा पड़ रहा था, बट अभी ये उसको बराबर हो गया है। ये देखिए, अब इसको पैक कर रहे हैं मैं, आप देख सकते हैं। इसको पैक कर रहा हूँ मैं। इसके स्क्रू वगैरह इधर रख रखे मैंने सारे, तो आप देख सकते हैं। स्क्रू वगैरह कस देते हैं, फिर हम इसकी आपको टेस्टिंग वीडियो दिखाएंगे। ठीक है, टेस्टिंग भी करके दिखाएंगे। आप बने रहें हमारे YouTube चैनल पर, और हमारे चैनल को शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। हमारे YouTube चैनल पे इस तरह की वीडियो आती रहती हैं, होम थिएटर रिपेयरिंग वगैरह की। ठीक है, आपको ज़रूर कुछ हेल्प मिलेगी मेरी इन वीडियो देख के। बाकी अगर किसी को कोई डाउट हो या कुछ पूछना हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर किसी को कोई चीज़ गलत लगती है कि मैंने गलत करा है, तो मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि ये चीज़ गलत हुई है, तो हम उसको आगे और सुधार कर देंगे। ठीक है, देख सकते हैं ये कंप्लीट हो चुका है। अब इसकी ये टेस्टिंग वीडियो है। मैं इसको ऑन करके आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। ये देखो, ठीक है, ये इसकी टेस्टिंग वीडियो है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये आपने देख ली, इसकी टेस्टिंग वीडियो है। आवाज़ बढ़िया से आ रही है और काफ़ी परफेक्टली काम कर रहा है। ठीक है, हमारे चैनल पे बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ठीक है, और कमेंट और लाइक ज़रूर